Hey guys, subscribe my channel and press the bell icon for the latest videos. रहो टेक सबसे पहले। Hey guys, आज हम बात करने वाले हैं Why fan make noise while running on inverter। तो एक ये क्वेश्चन है और एक ये भी क्वेश्चन है कि जब हम अपने फ़ैन को इन्वर्टर मूव करते हैं तो कभी स्लो चलता है, कभी फास्ट चलता है। तो इसका भी आप रीज़न जान लेंगे। तो इसका क्या रीज़न है? इसका रीज़न ये है कि जब हमारा जो सप्लाई होती है, अगर फ़ैन हमारा स्लो चलता है, स्लो का केस मैं बता रहा हूँ आपको। स्लो, ये हमारी नॉर्मल सप्लाई है जो हमको गवर्नमेंट की तरफ से मिलती है 240 वोल्ट। इससे जो हमारा फ़ैन है वो फास्ट चल रहा है। बट अगर जो हमारा इन्वर्टर है, अगर उसकी वोल्टेज 240 से कम है, अगर 200 वोल्ट है या फिर उससे भी कम है, तो हमारा जो फ़ैन है वो स्लो चलना शुरू कर देगा। तो जैसे ही हमारी लाइट जाती है और इन्वर्टर स्टार्ट होता है तो हमारा फ़ैन कभी कभी स्लो मूव करना शुरू कर देता है। तो ये हो गया हमारा स्लो का रीज़न। अब मैं बताऊंगा आपका हमारा फास्ट का रीज़न क्या होगा। जब हमारा फ़ैन फास्ट मूव करता है तो उसका रीज़न क्या हो सकता है? अगर हमारी सप्लाई जो है, जो नॉर्मल सप्लाई है 240 जो गवर्नमेंट की तरफ से मिलती है, अगर वो सप्लाई फुल नहीं आ रही है, अगर 200 का आ रही है या फिर उससे भी कम आ रही है, तो जो हमारा फ़ैन है वो स्लो मूव करेगा। इट विल मूव स्लो। एंड व्हेन द इन्वर्टर वी यूज़, इन्वर्टर को हम दे रहे हैं 240 वोल्ट, इन्वर्टर से हमें मिल रही है 240 वोल्ट और हमारा फ़ैन को हम वो सप्लाई दे रहे हैं, तो हमारा फ़ैन ऑटोमेटिकली फास्ट मूव करेगा, जिसके कारण से हमारा स्लो फास्ट का ये रीज़न भी क्लियर हो जाता है। अगर हमारी वोल्टेज में वेरिएशन है तो हमारा फ़ैन स्लो या फास्ट होता है। सो अब हम मेन रीज़न जान लेते हैं कि ये जो हमारा फ़ैन है वो नॉइज़ क्यों करता है जब हम इसे इन्वर्टर से कनेक्ट करते हैं। तो हम पूरा अच्छी तरह समझेंगे इसे। तो जो हमारी सप्लाई होती है 240 वोल्ट, वो क्या होती है? हमारी एसी सप्लाई होती है। और यहाँ पे हम अपना इन्वर्टर बना देंगे। ये हमारा इन्वर्टर हो गया। इन्वर्टर हमारी बैटरी से कनेक्ट है और बैटरी में हमारी डीसी स्टोर होती है। तो बेसिकली जो हमारा इन्वर्टर है वो एसी को डीसी में कन्वर्ट कर देता है। और आगे हम जब सप्लाई हमारे जो होम अप्लाइंसेस है, मैं इसे होम लिख दूंगा, होम अप्लाइंसेस है उसमें देते हैं, तो उसकी जो सप्लाई है वो दोबारा एसी में कन्वर्ट करता है हमारा इन्वर्टर। तो हमारे जो इन्वर्टर होते हैं, डिफरेंट टाइप ऑफ इन्वर्टर होते हैं। तो पहले जो इन्वर्टर बनते थे वो हमारे इन्वर्टर थे स्क्वायर वेव। जैसे कि आपको पता है जो हमारी एसी होती है वो साइन वेव होती है, साइन वेव होती है। और जो हमारी हर्ट्स, जो हमारी फ्रिक्वेंसी होती है वो 50 हर्ट्स होती है। मतलब एक सेकंड में वो 50 बार ऐसे से मूव करेगा, 50 साइकिल्स चलेंगी। तो ऐसा होता है। तो इसमें जब हम एसी में, जो एसी हमारी डीसी में कन्वर्ट होती है और फिर दोबारा जो इन्वर्टर है जो हमें एसी में सप्लाई देता है, वो सप्लाई प्योरली एसी नहीं होती है, प्योरली साइन वेव नहीं होती है। तो पहले क्या होता था, जो हमारे पुराने इन्वर्टर थे उसमें हमारी स्क्वायर वेव मिलती थी हमें, जैसे कि स्क्वायर वेव है, इस तरह कुछ हमारे स्क्वायर वेव हमें मिलती थी। तो स्क्वायर वेव मिलने की वजह से हमारा अप्लाइंसेस ख़राब हो जाते थे या फिर बहुत ज़्यादा डिस्टर्बिंग आवाज़ प्रोड्यूस करते थे। फिर आगे जब हमारी इन्वेंशन होती रही तो इन्वर्टर में इन्होंने चेंज किया, जो हमें मिलती थी साइन वेव, साइन वेव कहते थे, साइन वेव कहते थे। लेकिन इसमें क्या होता था, हमारी जो साइन है वो प्योर साइन नहीं थी, वो साइन वेव ऐसी कुछ थी। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये प्योर साइन वेव नहीं है, ये प्योर साइन वेव नहीं है। तो हम इसे, जो अब हम, ये एसी है, तो हम इस एसी को अगर हम अपनी होम अप्लाइंसेस में यूज़ करेंगे तो ये डेफिनेटली आवाज़ क्रिएट करेगा। लेकिन अब जो इन्वर्टर आते हैं उसमें जो हमारी वेव मिलती है वो कुछ इस तरह की मिलती है, जो साइन वेव की तरह दिखती है, लेकिन इसमें भी वो प्योरिटी नहीं है। हम इसे क्या कहते हैं,
प्योर साइन वेव। तो ये जो आजकल इन्वर्टर आते हैं इसमें थोड़ी प्योरिटी है, इसमें आवाज़ भी बहुत कम आती है और हम आराम से पता लगा सकते हैं कि जो हमारा इन्वर्टर है वो कौन सी साइन वेव का है। अगर प्योर साइन वेव का है तो उसमें बहुत अच्छे बेनिफिट मिल सकते हैं हमको साउंड नहीं मिलेगी। नाउ आई थिंक आप एक अच्छा इन्वर्टर अपने लिए, अपने घर के लिए ले सकते हैं, क्योंकि आपको अब फैक्ट्स पता चल चुके हैं कि क्या रीज़न है कि जो हमारा इन्वर्टर से कोई भी अप्लायंस चलता है तो उसमें साउंड आती है। तो आप कभी भी शॉप पे जाते हैं तो आपको देखना पड़ेगा कि अगर आप शॉप के ऊपर आपसे पूछता है कि आपने जो अपना फ़ैन है या फिर कोई भी अप्लायंसेस है वो किस पर चलाया था, इन्वर्टर पे चलाया था या फिर नॉर्मल सप्लाई पे चलाया था, तो आपको बोलना है नॉर्मल सप्लाई, क्योंकि अगर आप इन्वर्टर पे बोलेंगे तो आपको वारंटी नहीं देगा, वो आपकी वारंटी कैंसिल कर देगा। सो ये केस होता है। तो आपको ध्यान रखना है इन सब बातों का, क्योंकि इन्वर्टर पे चलने से उसको बहुत डिस्टर्बेंस मिलती है जो भी अप्लाइंसिस है, क्योंकि वो स्क्वायर वेव का इन्वर्टर हो सकता है या फिर साइन वेव का इन्वर्टर हो सकता है। तो आपको ये ध्यान रखना है। अगर वो प्योर साइन वेव है तो वो बात अलग है, लेकिन आपको इन्वर्टर अवॉइड करना है। बताने के लिए आपको बोलना है कि हमने सप्लाई पे भी रन किया था। सो थैंक यू गाइज फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। आपको रीज़न पता चल गया होगा कि क्यों हमारे जो फ़ैन है या फिर कोई भी अप्लाइंसेस है वो साउंड करता है। सो थैंक यू गाइज फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।